अभी आप लोग को दिखाने दिया व्हर्लपूल जीनियस मॉडल का सिंगल फेज कस्टमर कंप्लेन कूलिंग नहीं हो रहा है। तो ये स्विच दिया हुआ है, देख सकते हो लाइट जल रहा है, कुछ साउंड नहीं है। तो इसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व किया जाता है वही दिखाएंगे ये वीडियो में। फर्स्ट थर्मोस्टेट देख लीजिए, थर्मोस्टेट इसमें 5 में है, कुछ यानी नॉर्मल से नॉर्मल में ही है। इसको देख लेते हैं इसका प्रॉब्लम क्या हुआ है। थर्मो से ऊपर से नीचे पर भी बैक साइड देखेंगे। এটা বহিব কিবা দিব देख रहे कंप्रेसर नहीं चल रहा है, कंप्रेसर टिप मार रहा है। तो इसको कर लेता है स्विच को ऑफ। ऊपर के एक एक चीज़ इसको चेक करना है कंप्रेसर सही है कि नहीं। देख सकते 1340 कंप्रेसर है। कंप्रेसर ये देख सकते हैं, इसका डिले ओवरलोड खोल लेता हूँ।